Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com. Hello guys, I'm Dheeraj and I welcome you all in the testbook.com and I'm here to provide you the best IR. So guys, once again, I come back with another brand new session for FCAT EKT, that is Engineering Knowledge Test Pe, jo hai, that how which type of question will be asked, right? So uski ek practice karenge, and that is you can consider this session as a model question paper for that EKT, right? And kab hone wala bachcha party? We have a paper on exam on what, my dear? 15th. 15 ko paper hoga, right now? So bachcha party will try to solve each and every question, right? So before starting the session, my dear, I want to let you know that if you are interested to give a lot of marks, then my dear, you can explore the textbook pass, and you are getting the textbook pass just for ₹299. In addition to that, my dear, what you are getting, that you are getting 100 plus courses, right? 100 plus courses milenge, and my dear, you are also getting 12,000 plus mock tests, which includes all the category of examination, whether it may be of teaching, defense, or any other sector. Technical, non-technical, UPSC, CSE, everything has been included. So guys, you can buy this pass from the website as well as in the app, my dear. And if you are interested more towards like SSC JE Mechanical Life Coaching, my dear, you can fill the application form. And the link of that application form has been provided in the description of this video, my dear. Okay. So these are the offers for you guys by the testbook.com. So guys, get benefited of this offers, right? And if you have already, get benefited, then my dear, please forward it to others, right? दूसरों को भी बताना है. So बच्चा पार्टी, it's time to start the session. Okay, session शुरू करते हैं अभी. So here we go, my dear. So the first question on your screen, what it says? Listen to this. They said a scientist says that efficiency of his heat engine, which operates at source of temperature 127 degrees centigrade. And sink temperature of 27 degrees centigrade is 26%. Then it is impossible. It is possible, but less probable. It is quite probable. Data is incomplete. Which one is going to be correct option for this? So my dear, before you know, what is efficiency? Carnot efficiency? Kya hogi beta? 26%. So eta Carnot will be what, my dear? 1 minus what? T minimum divided by T max. So 1 minus T minimum, that will be in 300. Ye kitna ho jayega beta? 400. So matlab 100 by what, my dear? 400. Right. So ye kitna jayega? It will come around to be, my dear, kitna aayega? Ye 0.25. It come around to be what, my dear? 0.25. So eta Carnot kitna hogi? That is eta maximum kitna ho sakta beta is engine ka? 25%. बट वो बोल कितना रहा है 26 होगा. सो ये क्या होगा बेटा? इट इज इम्पॉसिबल. कौन सा इंजन होगा ये? इम्पॉसिबल इंजन होगा. ओके, कौन सा इंजन हो जाएगा बच्चा पार्टी? इट इज गोइंग टू बी ना इम्पॉसिबल इंजन. ओके, अब चलते हैं आगे. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. दैट इज काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स इन टर्म्स ऑफ एब्सोल्यूट टेम्परेचर. दे अगेन दे सेड काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स इन टर्म्स ऑफ एब्सोल्यूट टेम्परेचर इज प्रोपोर्शनल टू. किसके प्रोपोर्शनल होता है बच्चा पार्टी? बट बिफोर दैट यू शुड नो द फॉर्मूला की क्या होता है काइनेटिक एनर्जी क्या होती है. सो माई डियर, यू शुड नो, आपको पता है दैट इज काइनेटिक एनर्जी इज नथिंग बट वॉट माई डियर? एम वी स्क्वेयर. सो यहाँ पे कौन सी होती है? आर एम एस वेलोसिटी होती है, राइट ना? सो बेटा पार्टी, वी आर एम एस कितना होता है? वी आर एम एस इज नथिंग बट वॉट माई डियर? थ्राइस आर टी वाई एम, अंडर रूट के अंडर, राइट ना? यही तो होता है, राइट? So iska square, that means what, my dear? Kinetic energy is directly proportional to what, my dear? T. Kiska proportional ho jayega? T ko, because iska square, that means what? Under root nikal jayega, right na? So bachcha party, option number kya ho jayega? That is number one is going to be a correct option for this, right? Okay, here we go bachcha party. When two similar gases are diffused, entropy change kya hota beta? रैंडमनेस में कोई भी चेंज नहीं होता जब दो भी कोई गैसेस क्या होती हैं? डिफ्यूज होती हैं. सो डेफिनेटली एंड डेफिनेटली मैंने आपको बताया, इफ यू हैव लर्न द थर्मोडायनामिक्स फ्रॉम मी, सो आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट कि व्हेन देयर आर सेंटेंस लाइक दैट गैसेस आर डिफ्यूजिंग, सो एट दैट टाइम देयर इज नो चेंज इन रैंडमनेस. सो दैट्स व्हाई माय डियर द चेंज इन एंट्रोपी विल बी व्हाट, माय डियर? जीरो. क्या होगा बेटा? जीरो. सो ऑप्शन विल बी व्हाट? नंबर वन.
ऑप्शन क्या होगा बेटा? दैट इज गोइंग टू बी नंबर वन. ओके, हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. द इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर इज फुल्ली चार्ज टू क्यू इज रिलेटेड टू ईच अदर एज व्हाट माय डियर? सो माय डियर, अगर जो फुल्ली चार्ज कैपेसिटर होता है उसकी एनर्जी क्या होती है? फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो दिस. सो ये क्या होता है बेटा? दैट इज नथिंग बट वॉट? ई इज इक्वल टू क्या होता है? ई इज इक्वल टू वॉट? क्यू स्क्वायर बाय ट्वाइस सी होता है. सो आई कैन से इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू व्हाट माय डियर? क्यू स्क्वायर. यहाँ पे वही चीज तो पूछा है. नंबर टू. नंबर टू ना? यस और नो माय डियर? ऑफ कोर्स इट शुड बी. नाउ वी विल गो फॉर नेक्स्ट वन. अब आगे चलते हैं. नाउ वी विल गो फॉर नेक्स्ट वन. ओके, सो हियर आई गो माय डियर. क्या पूछ रहा है देखो. द इफ देयर एग्जिस्ट ओनली वन टाइप ऑफ चार्ज क्यू इन द अर्थ, देन व्हाट इज द इलेक्ट्रिक फ्लक्स रिलेटेड टू अर्थ? अगर एक ही टाइप का चार्ज क्यू एग्जिस्ट करता होगा, देन व्हाट शुड बी द इलेक्ट्रिक फ्लक्स फॉर द अर्थ? अर्थ से रिलेटेड इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होगा बच्चा? सो इट इज गोइंग टू बी व्हाट माय डियर? हाँ जी बच्चा, क्या होगा? इट इज गोइंग टू बी द चार्ज इज प्लेस आउटसाइड ऑन द अर्थ. कितना होता है बेटा? क्या होता है? द फ्लक्स थ्रू द अर्थ विल बी व्हाट माय डियर? एस क्यू इज इक्वल टू जीरो, राइट ना? सो डेफिनेटली डेफिनेटली आंसर क्या आएगा? जीरो इफ चार्ज इज प्लेस आउटसाइड द अर्थ एंड क्यू बाय ई नॉट इफ द चार्ज इज प्लेस इनसाइड द अर्थ. करेक्ट, राइट ना? हाँ या ना? यस और नो माय डियर? यस ऑफ कोर्स इट शुड बी. इट इज व्हाट माय डियर? लॉ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड. गॉस लॉ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, राइट? उसी से हमने डायरेक्ट मारा है इसको. ओके, हियर वी गो. इंजीनियरिंग फिजिक्स का क्वेश्चन है बेटा ये. विच टाइप ऑफ कोऑर्डिनेट सिस्टम इज यूज इन ऑटोकैड? ऑटोकैड जो होती है, जिसमें आप इंजीनियरिंग ग्राफिक्स का जिसमें आप प्रैक्टिकल करते हैं, उसमें कौन सा कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज होता है, दैट यू हैव टू टेल अस. हाँ जी. सो माय डियर, इट डिपेंड ऑन व्हाट? इट इज टू डायमेंशनल, थ्री डायमेंशनल, वन डायमेंशनल. माय डियर, इट डिपेंड ऑन द यूजर, वेदर यूजर इज इंटरेस्टेड इन टू और थ्री और व्हाट, राइट? नंबर क्या होता है बेटा? नंबर वन ऑप्शन हो जाएगा. ओके, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट. The curve generated by a fixed point on a circumference of a circle, जो circumference का circle है, अगर उस पर कोई भी point है उस पर, तो curve generated कब? जब वो हम उसको roll कर देंगे पूरा. तो कौन सा curve generate होगा बेटा? जब roll करते हैं surface को. हाँ जी, my dear, it should be nothing but what? क्या बनता है बेटा? Cycloid बनता है. क्या बनता है बेटा? Cycloid, that we have learned in engineering graphics. Again, this is a question from engineering graphics. मैंने पहले ही बताया कि engineering graphics को light में मत लेना. क्वेश्चंस काफी ज्यादा बेटा क्वेश्चंस. ओके, हियर वी गो. इन आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शंस ऑब्जेक्ट्स आर ड्रॉन विथ एक्चुअल रिड्यूस्ड डायमेंशन, एक्चुअल डायमेंशन, इंक्रीज डायमेंशन, डिपेंड ऑन साइज ऑफ द ड्रॉइंग. डिपेंड करेगा कि ड्रॉइंग का साइज कैसा है, एंड अकॉर्डिंग टू दैट वी विल डिसाइड आवर डायमेंशन. अगर बहुत छोटा होगा हम एनलार्ज करके दिखाएंगे, बहुत ज्यादा बड़ा होगा हम उसको छोटा सा रिड्यूस करके दिखाएंगे, राइट? सो इट डिपेंड कि ड्राइंग का साइज क्या है, राइट? हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. द बेसिक बेनिफिट ऑफ कैट सिस्टम इंक्लूड्स, जो बेसिक बेनिफिट है कैट सिस्टम का, इट इंक्लूड्स व्हाट माय डियर? इंक्रीज डिजाइन प्रोडक्टिविटी, क्रिएशन ऑफ मैन्युफैक्चरिंग डेटाबेस, इंप्रूव कम्युनिकेशन एंड डॉक्यूमेंटेशन, ऑल ऑफ द अबव. व्हिच वन इज गोइंग टू बी करेक्ट? इसमें से कौन सा करेक्ट है माय डियर? इंक्रीज डिजाइन प्रोडक्टिविटी करेक्ट है, क्रिएशन ऑफ मैन्युफैक्चरिंग डेटाबेस करेक्ट, इंप्रूव कम्युनिकेशन एंड डॉक्यूमेंटेशन. कम्युनिकेशन एंड डॉक्यूमेंटेशन को इंप्रूव करता है, बिल्कुल करेक्ट है. जब क्योंकि आप जब प्रेजेंट कर रहे होते हैं तो उस टाइम पे यू हैव ऑलरेडी the data which has been you have what might be exported from CAD software. So definitely all of the option will be what my dear? Correct. Isme kya hoga? All of the above correct. Okay. Theek hai, modern society Hindi mein baat karein. Theek hai. Ye kya hoga bachcha badi? All of the above correct ho jayega. Pura ka pura. Charo sahi hai. Increase design productivity ko badha deta hai. Bilkul badha deta hai. Manufacturing jo data hota hai ki uska bhi us data wise ko bhi badhata hai. Correct. Creation bhi karta hai. And kya hota hai beta? जो इंप्रूव कम्युनिकेशन एंड डॉक्यूमेंटेशन, जो डॉक्यूमेंटेशन कम्युनिकेशन होता है उसको भी अच्छा कर देता है. सो इट इज गोइंग टू बी फोर्थ इज गोइंग टू बी करेक्ट. चौथा जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन. ठीक है, अब देखो. द
The moment of force about any point is equal to the algebraic sum of the moments of its component about that point is stated by. I repeat once again. The moment of a force about any point is equal to the algebraic sum of moments of its component about that point is stated by. ये कौन सा law है बेटा? Avogadro's तो बिल्कुल नहीं है. कि वही है. बताओ बच्चा पढ़ So ये कौन सा principle है बेटा? ये principle था Varigon's principle. कौन सा प्रिंसिपल था बेटा Varigon's प्रिंसिपल हियर वी गो फॉर नेक्स्ट पर्पस ऑफ कैम्बर इन एरोफॉइल जो एरोफॉइल होती है उसमें हम कैम्बर नाम की एक चीज लगाते हैं वो उसका पर्पस क्या होता है लगाने का वेरी गुड नंबर थ्री बता रहे हैं आप क्या पर्पस होता है बेटा कैम्बर लगाने का सो इट इज व्हाट माय डियर ये जब हम लोग नीचे आ रहे होंगे सो उस टाइम पे लैंड करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा लिफ्ट को डिक्रीज करना होगा सो यही वही काम करता है ये वही काम करता है राइट सॉरी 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 आई एम वेरी सॉरी ये वो नहीं है वो फ्लैप्स हैं, आई एम वेरी सॉरी वो फ्लैप्स हैं, ये क्या करता है बेटा इंक्रीज करता है लिफ्ट को इंक्रीज करता है लिफ्ट को क्या करता है बेटा इंक्रीज कर देता है ठीक है हियर वी गो फॉर नेक्स्ट आगे देखते हैं Consider the flow over a flat plate of uniform cross-section area. The flow moves at a constant speed. Flow कैसा हो रहा है? Constant speed के साथ move हो रहा है. Okay. Due to the certain disturbance, there is a disturbance in the flow. Due to certain disturbance, आप मान लो external जो भी disturbance है, उनके कारण क्या होता है? Flow क्या होता है? बेटा disturb होता है. In the given scenario, okay. Which of the following statement is true? जो भी कंडीशन दी है उसके अकॉर्डिंग उस सिनेरियो में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा ये हमें बताना है बेटा सो विच स्टेटमेंट इज गोइंग टू बी करेक्ट दैट यू हैव टू टेल राइट सो बच्चा पार्टी यू कैन सी दैट फ्लो रिमेन यूनिफॉर्म बिल्कुल यूनिफॉर्म नहीं होगा क्योंकि डिस्टर्बेंस होगा तो डेफिनेटली यूनिफॉर्म नहीं बचता सो ये तो पक्का अप्लीकेबल नहीं होता द फ्लो रिमेन्स यूनिफॉर्म थ्रू आउट नो नो इट्स नॉट द फ्लो इज फर्स्ट यूनिफॉर्म एंड आफ्टर डिस्टर्बेंस अंडरगोज नॉन यूनिफॉर्मिटी करेक्ट है कि पहले तो यूनिफॉर्म होगा बट जैसे ही वो डिस्टर्बेंस आएगा तो नॉन यूनिफॉर्म हो जाएगा इट्स करेक्ट सो नंबर थ्री इज गोइंग टू बी करेक्ट ओके डिस्टर्बेंस के कारण एरिया चेंज नहीं होगा एरिया क्या होगा एरिया चेंज नहीं होगा बेटा सो दैट्स व्हाई ऑप्शन नंबर थ्री क्या होगा बेटा करेक्ट हो जाएगा ओके हियर आई गो फॉर नेक्स्ट विस्कस रीजन फॉर्म्स ओवर अ एयरफॉइल एट लो एंगल ऑफ अटैक low angle of attack viscous region forms over aerofoil airfoil at low angle of attack my dear thick thin or what so bachcha party thin hota hai jab aap flight mechanics padhoge to usme aapko batayega thin viscous region form over the aerofoil at low angle of attack right one liner is simple sa isme kuch bhi concept nahi hai beta agar aapne flight mechanics padhi hogi to usme padhaya jata hai ye sab okay here I go for next one beta The formation of a shock wave occurs when supersonic flow. ध्यान से सुनिए पढ़िए. Formation of a shock wave will occur when supersonic flow accelerates, decelerates, first accelerate, then decelerates, first decelerate and then accelerate. My dear, please tell me the answer for this. क्या होगा ऑप्शन? बच्चा पार्टी. क्या होगा? Formation of shock wave occurs when the supersonic flow decelerates. क्या होता है बेटा? जब decelerate होता है, right? So it is going to be number two. Number two. जब आप पढ़ेंगे flight mechanics को, my dear, उस time पे आपको चीजें सब समझ में आ जाएंगी. ये सब one liner है, right? कुछ भी नहीं है, because आपने पढ़ा नहीं subject को. In case of laminar flow, loss of pressure head proportional to loss of जो pressure होता है, वो किसके proportional होता है बेटा? Laminar flow में. लैमिनार फ्लो में ओके व्हाट इट शुड बी किसके प्रोपोर्शनल होता है बेटा हेड लॉस कितना होता है हेड लॉस जो होता है बेटा वो कितना होता है ये होता है 32 म्यू इनटू वी इनटू एल डिवाइडेड बाय व्हाट डायमीटर स्क्वायर ऑफ पाइप सो ये किसके प्रोपोर्शनल है वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल बिल्कुल है स्क्वायर ऑफ वेलोसिटी नहीं है इट इज व्हाट इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू व्हाट माय डियर वेलोसिटी किसको प्रोपोर्शनल है ये वेलोसिटी को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ओके अब आगे बढ़ते हैं
cylinder and piston type flow meters are of variable head, variable area, variable area, variable head, positive displacement. कौन से टाइप का बेटा? सिलेंडर एंड पिस्टन टाइप फ्लो मीटर्स आर ऑफ वेरिएबल हेड वेरिएबल एरिया वेरिएबल एरिया वेरिएबल हेड पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट विच टाइप ऑफ इट. हाँ जी बच्चा, कौन से टाइप का है? इट इज गोइंग टू बी सिलेंडर एंड पिस्टन टाइप फ्लो मीटर्स आर नथिंग बट पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप. कौन से टाइप का होगा बेटा? पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप. ठीक है. Over a flat place, thickness the turbulent boundary layer at a distance x from leading edge is what my dear? कितना होता है? Leading edge x पे. So बच्चा पार्टी, अगर आपने इसको पढ़ाओ तो क्या होता है? RE, हाँ जी, turbulent boundary layer के लिए delta क्या होता है? यहाँ पे पूछा किसके लिए? Let me check. Over a flat plate, thickness of turbulent boundary layer, right ना? Turbulent boundary layer के लिए पूछा है. राइट. सो क्या होगा ऑप्शन? एक्स रेस टू पावर 3/4. हाँ जी बच्चा, क्या होगा बताएं? गाइस प्लीज बी फास्ट. ओवर अ फ्लैट प्लेट थिकनेस द टर्बुलेंट बाउंड्री लेयर एट अ डिस्टेंस इज व्हाट माय डियर? सो हियर वी कैन गो. सो माय डियर, मैं आपको बता दूं, डेल्टा इज इक्वल टू जो बाउंड्री लेयर होता है वो क्या होता है? डेल्टा इज इक्वल टू 0.379 इनटू एक्स डिवाइडेड बाय आर ई रेस टू पावर व्हाट क्या होता है बेटा? 1/5. ठीक है. अब डेल्टा इक्वल टू क्या लिख सकते हैं आप? डेल्टा इक्वल टू आप लिख सकते हैं व्हाट माय डियर? आर ई क्या हो जाएगा? पहले उससे आर ई बता दूं मैं आपको. आर ई इज इक्वल टू होता है बेटा रो वी एक्स By what my dear? Mu. क्या होता है बेटा? Mu. Dynamic viscosity. तो can I say like ये directly proportional होता है x के? So that means can I say delta 0.379 x यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ बेटा? X raised to power 1/5. So delta क्या हो जाएगा? X raised to power 1 minus 1/5. So ये क्या हो जाएगा? I can say delta is directly proportional to 4/5. So, क्या होगा आंसर? नंबर वन. क्या होगा आंसर? नंबर वन. हियर आई गो फॉर नेक्स्ट. द नंबर ऑफ डेड सेंटर इन अ क्रैंक ड्राइवर स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म आर, रिमेंबर लिसन टू द क्वेश्चन वेरी केयरफुली. नंबर ऑफ डेड सेंटर्स इन अ क्रैंक ड्रिवन स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म आर क्या होगा बच्चा? आर विल बी व्हाट माय डियर? कम ऑन बी फास्ट बच्चा बोल. कितना होगा? हाँ जी बच्चे, कितने होंगे ये? इट इज गोइंग टू बी टू ना. एक वेलोसिटी जहां पे क्या हो जाए बेटा? जीरो हो जाए. तो एक होगा थीटा इक्वल टू जीरो, राइट? इनर डेड सेंटर एंड आउटर डेड सेंटर. तो एक होगा बेटा थीटा इक्वल टू जीरो पे और एक होगा थीटा इक्वल टू 180 पे. मतलब कितने हो गए? दो. सो ऑप्शन क्या हो जाएगा? एक इनर डेड सेंटर, एक आउटर डेड सेंटर, दैट इज टू. ओके, हियर वी गो फॉर नेक्स्ट. माइटर गियर आर जनरली यूज फॉर, माइटर गियर किसके लिए होते हैं? माइटर गियर आर जनरली यूज फॉर व्हाट माय डियर? चेंज इन डायरेक्शन विदाउट इफेक्टिंग स्पीड, विच वन? यही होता है ना, मिनिमम एक्सियल थ्रस्ट, मिनिमम बैकलैश? नो, इट्स व्हाट माय डियर? दिस वन, नंबर टू. किसके लिए होता है? नंबर टू. हेलो, मोस्ट वेलकम राहुल. किसके लिए होता है बेटा? चेंज इन डायरेक्शन विदाउट इफेक्टिंग द स्पीड, नंबर टू. And guys, I want to tell you that if you have any kind of a query regarding EKT, FCAT, then you can just connect me on this. Or you can also connect me regarding Indian Army or, you know, Armed Forces regarding कोई भी exam है like CDS, you know, Technical Entry Scheme, right? Direct Entry Scheme, जो भी है कि sir कैसे through हम we can join the Armed Forces for engineers, for non-engineers, everybody can connect me on this. And definitely I'll tell you that there are various kind of no programs is going on. Programs in the sense that is a recruitment that the people don't know. कि हाँ इसके through भी entry मारी जा सकती है Indian Army में, Air Force में, Navy में. No, there are many places. Coast Guard, बहुत सारी चीजें हैं. ठीक है? Okay, राहुल जी ठीक है. राहुल जी connect कर सकते हैं आप किसी को भी जो है Indian Army वगैरह में, Indian Army, Navy, Air Force जहीं कहीं भी है.
ऐसी बहुत सारी वो रिक्रूटमेंट्स होती हैं जिसके बारे में बहुत कम पता होता है बच्चों को, इंजीनियर्स के लिए, नॉन इंजीनियर्स के लिए भी है. सो यू कैन जस्ट कनेक्ट मी ऑन व्हाट एवर द क्वेरी यू हैव. ओके ठीक है, जो भी क्वेरीज रहती हैं आपकी, सो आप इस पे ना फॉरवर्ड कर सकते हो आप इस व्हाट्सएप नंबर पे. ठीक है, ये व्हाट्सएप नंबर है बेटा. ठीक है, इस पे आप जो है डाल दीजिएगा क्वेरी, जो भी होगी डेफिनेटली विल गेट सॉर्टेड, जो भी है बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी. हियर आई गो फॉर नेक्स्ट. इसको सॉल्व किया था हमने, सॉल्व कर लिया है. ठीक है, द फोर लिंक मैकेनिज्म विद द डायमेंशन ऑफ द लिंक्स इंडिकेटेड इन द स्टैंडर्ड यूनिट्स ऑफ द लेंथ, चूज द टाइप ऑफ मैकेनिज्म फ्रॉम द गिवन ऑप्शंस. इस मैकेनिज्म से हमें क्या जो है करेक्ट आंसर है उसको फाइंड आउट करना है बेटा. दैट इज बोला है पहले फोर लिंक्स मैकेनिज्म विद डायमेंशन ऑफ द लिंक्स दिए हुए हैं. आपको क्या बताना है टाइप ऑफ मैकेनिज्म कौन सा है, क्रैंक रॉकर है, डबल रॉकर है, डबल क्रैंक है और रॉकर है, दैट यू हैव टू टेल. तो वो आपको चीज बतानी है. ठीक है, सो कैसे बताएंगे बेटा, सो बहुत बेसिक सा फंडा लगाएंगे. आपको पता है ये इक्वेशन हमें पढ़ रखी है, शॉर्टेस्ट प्लस लॉन्गेस्ट दैट बी लेस देन फ्रॉम पी प्लस क्यू, दैट विल बी लेस देन फ्रॉम पी प्लस क्यू, राइट ना, अदर टू. सो अब ये क्या होगा बेटा, देखो जल्दी से, शॉर्टेस्ट कौन सी है 3, लॉन्गेस्ट कौन सी है बेटा 7, लेस देन अदर टू कौन सी होगी 3 प्लस 7 हो गया, 5 प्लस 6 हो गया, तो ये क्या हो गया 10 लेस देन और इक्वल टू 11, राइट राइट ना. अब ये बताओ कौन सी फिक्स है, थर्ड वाली फिक्स है, तो मतलब ये तो करेक्ट हो गया, मतलब ये मैकेनिज्म तो है 100%, जो कंडीशन हमें सेटिस्फाई करवानी थी वो सेटिस्फाई हो रही है. एंड सेकंड थिंग क्या, शॉर्टेस्ट लिंक को फिक्स किया है, जो कि क्या होती है सबसे बेस्ट पोजीशन होती है, राइट ना. जब सबसे बेस्ट पोजीशन होगी, अगर शॉर्टेस्ट लिंक आपकी फिक्स है, तो वो मैकेनिज्म क्या होता है बेटा, डबल क्रैंक. वो मैकेनिज्म कौन सा होता है बेटा, डबल क्रैंक होता है. ठीक है, सो माय डियर आंसर क्या हो जाएगा, डबल क्रैंक. हाँ जी, anybody have any, कोई और डाउट होगा तो बताना. ठीक है, और आगे बढ़ता हूं. टंगस्टन इनर्ट गैसिंग इज बेस्ट सुटेड फॉर वेल्डिंग, किसको बेस्ट सूट करती है बेटा, माइल्ड स्टील को, स्टेनलेस स्टील को, कार्बन स्टील को या एल्यूमिनियम स्टील को, सॉरी एल्यूमिनियम को. सो टंगस्टन इनर्ट गैस हम किसके लिए यूज करते हैं बेटा, ये तीनों के लिए नहीं करते, हम करते हैं एल्यूमिनियम के लिए. किसके लिए करते हैं, बेस्ट सुटेड पूछ रहा है, बेस्ट सुटेड, सो किसके लिए होती है बेटा, एल्यूमिनियम के लिए. ओके ये याद रखना है. उसके बाद जब बात करता हूं, उसके जब मैं आगे बढ़ूं थोड़ा सा, सो ये पूछ रहा है प्रोसेस इंड्यूस कंप्रेसिव रेसिडुअल स्ट्रेसेस ऑन अ कंपोनेंट टू नलीफाई द रेसिडुअल स्ट्रेसेस विद इन स्टील स्ट्रक्चर. आई रिपीट वंस अगेन, इसमें से कोई एक प्रोसेस है जो कि क्या करती है, इंड्यूस होते हैं उसमें क्या, कंप्रेसिव रेसिडुअल स्ट्रेसेस ऑन अ कंपोनेंट to nullify the residual stresses with a steel structure. बताओ बेटा आंसर, बताओ क्या होगा, बच्चा पार्टी क्या हो जाएगा, शॉर्ट पिनिंग. क्या होगा, शॉर्ट पिनिंग विल बी द करेक्ट ऑप्शन. क्या होगा, शॉर्ट पिनिंग. ये सब आपने पढ़ रखा है प्रोडक्शन में. ठीक है, अब आगे चलते हैं. एनहांस द डायरेक्शनल सॉलिडिफिकेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स कास्टिंग ज्योमेट्रीज. आई रिपीट वंस अगेन, एनहांस द डायरेक्शनल सॉलिडिफिकेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स कास्टिंग ज्योमेट्रीज, रनर एक्सटेंशन, बॉटम गेट, स्टेप गेट, चिल. माय डियर प्लीज टेल मी, क्या करती है, डायरेक्शनल सॉलिडिफिकेशन को बढ़ाती है या उसको एनहांस करती है, तो बच्चा क्या होगा, ये चिल होगा, चिल ही तो होगा. यस दैट इज सी एच आई डबल एल, दैट इज नंबर 4 विल बी द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस, राइट ना. क्या होगा बेटा, चिल, इट्स चिल. ओके ये सबको पता है, राइट ना. हियर वी गो, कंसीडर द फॉलोइंग मटेरियल्स, प्योर सिलिकॉन, एल्युमिनियम, डोप सिलिकॉन, माइका, द करेक्ट सीक्वेंस इन ऑर्डर टू देयर इंक्रीजिंग रेजिस्टिविटी. मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में उनका क्या करना है बेटा, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी के अकॉर्डिंग लगाना है, राइट. सो सबसे ज्यादा रेजिस्टिविटी किसकी होती है बेटा, सबसे ज्यादा इनमें से किसकी होगी, एल्युमिनियम की, एल्युमिनियम की पहले दैट इज 2 हो जाएगा. उसके बाद बेटा किसकी होती है, डोप सिलिकॉन, डोप सिलिकॉन, सो दैट मींस 3, क्या हो गया 3,
टू के बाद थ्री, उसके बाद बेटा प्योर सिलिकॉन की होगी वन एंड उसके बाद हो जाएगी माइका, दैट इज 2314, दैट इज नंबर थ्री. कौन सा ऑप्शन नंबर थ्री इज गोइंग टू बी अ करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस. ओके अब चलते हैं बेटा आगे, आगे चलते हैं. हाँ जी बच्चा कोई डाउट हो तो बोलो. राहुल हियर वी गो. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग कार्बन नैनोट्यूब्स. कार्बन नैनोट्यूब्स के रिगार्डिंग आपको एक फाइंड आउट करना है क्या बेटा स्टेटमेंट. ठीक है, सी एन टी हैव लो थर्मल कंडक्टिविटी, सी एन टी हैव हाई इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी. इट्स करेक्ट, ये तो बिल्कुल करेक्ट है. सी एन टी का जो होता है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी क्या होता है बेटा, बहुत ज्यादा हाई होता है. सी एन टी हैव हाई थर्मल एक्सपेंशन ऑफ कोफिशिएंट, नो इट इज वन डायमेंशनल टाइप नैनो मटेरियल. करेक्ट, सो बच्चा पार्टी टू एंड फोर, दैट इज ऑप्शन नंबर फोर इज गोइंग टू बी अ करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस. ठीक है अब चलते हैं आगे. इन अ डाइलेक्ट्रिक मटेरियल देर आर फोर कंट्रीब्यूशन टू द टोटल पोलराइजेशन, आउट ऑफ दिस ओनली वन इज डिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर एंड दिस कंट्रीब्यूशन इज, एक डिपेंड होगा एंड दिस कंट्रीब्यूशन इज व्हाट माय डियर, इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन, स्पेस चार्ज पोलराइजेशन, आयोनिक पोलराइजेशन और व्हाट. हाँ जी बच्चा प्लीज टेल मी विच वन, कौन सा होगा ये बेचा पार्टी, ये होगा ओरिएंटेशनल नंबर फोर. कौन सा होगा बेटा, नंबर फोर इज गोइंग टू बी अ करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस. ओके अब चलते हैं आगे. इन एन ऑटोमोबाइल इफ व्हीकल मेक्स अ लेफ्ट टर्न द गायरोस्कोपिक टॉर्क, आई रिपीट, व्हीकल कैसा ले रहा है लेफ्ट टर्न ले रहा है तो क्या पूछ रहा है, गायरोस्कोपिक जो टॉर्क होगा, इंक्रीज द फोर्स ऑन आउटर व्हील्स, डिक्रीज द फोर्स ऑन आउटर व्हील्स, डज नॉट अफेक्ट द फोर्स ऑन द आउटर व्हील्स और नन ऑफ दीज. माय डियर व्हिच ऑप्शन इज गोइंग टू बी करेक्ट, कौन से व्हील पे ज्यादा या कम होगा या तो नन ऑफ दीज होगा इसमें से. हाँ जी बच्चा व्हिच वन इज गोइंग टू बी करेक्ट, सो लेफ्ट टर्न हो रहा है मतलब ऐसा कुछ, अगर ये व्हील मानू मैं यहाँ पे एक व्हील मानू और एक यहाँ पे व्हील मानू, राइट, सो ये आपका जो हो गया ये कौन सा हो गया, ये आउटर व्हील हो गया बेटा, राइट, ये आउटर व्हील हुआ, अरे आउटर व्हील हुआ ना बिल्कुल. सो आउटर व्हील पे ये क्या होगा, टॉर्क क्या लगाएगा, ज्यादा लगाएगा क्योंकि ये जब घूमेगा ऐसे घूमेगा तो इस साइड ज्यादा वो होगा, लोड ज्यादा आएगा, सो डेफिनेटली माइट गेट क्या होगा, इंक्रीज द फोर्स ऑन द आउटर व्हील्स, राइट ना, आउटर व्हील जो होगी उसमें ज्यादा लोड आएगा. ठीक है हियर वी गो बेटा, चले आगे पार्टी, चले आगे. सो हियर वी गो, इफ द बैक प्रेशर इज लो इनफ एंड थ्रोट इज सोनिक, बैक प्रेशर इज लो इनफ एंड थ्रोट इज सोनिक, द मैक नंबर इज मोर देन वन इन एंड सेक्शन ड्यूरिंग फ्लो इन कन्वर्ट, किसमें होगा बेटा, कौन सा सेक्शन में, थ्रोट सेक्शन में, यह तो ऑप्शन थ्रोट सेक्शन होगा करेक्ट ऑप्शन. क्या होगा बेटा थ्रोट सेक्शन, ये आपने पढ़ रखा है बेटा, क्या पूछ रहा है लोगो, लेट मी सेक्शन ड्यूरिंग फ्लो, अगेन वेट, लेकिन अगेन रुक जाओ पढ़ने दो. इफ द बैक प्रेशर लो इज लो इनफ एंड थ्रोट इज सोनिक, ओके थ्रोट में सोनिक है ऑलरेडी गिवन है, द मैक नंबर इज मोर देन वन इन एंड विच सेक्शन, सेक्शन ड्यूरिंग फ्लो इन अ कन्वर्ट, इट्स इन डाइवर्जिंग सेक्शन बेटा, डाइवर्जिंग सेक्शन क्योंकि थ्रोट में तो ऑलरेडी सोनिक है, मतलब क्या है वन है ऑलरेडी, राइट, सो किसमें होगा बेटा, डाइवर्जिंग सेक्शन में होगा, दैट इज नंबर फोर. किसमें होगा बेटा, डाइवर्जिंग सेक्शन में होगा, दैट इज नंबर फोर. ओके किसमें होगा, डाइवर्जिंग सेक्शन में होगा. ओके हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन, आई एम सो सॉरी कि लास्ट टाइम क्वेश्चन मैंने ढंग से पढ़ा नहीं था रिगार्डिंग दैट, वो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया. विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट टाइप ऑफ सेफ्टी वॉल यूज फॉर बॉयलर्स, ये तो कोई भी आंसर कर देगा बच्चा पार्टी, प्लीज टेल मी विच ऑप्शन इज गोइंग टू बी करेक्ट. So, इसमें से कौन सा सेफ्टी वॉल नहीं है, माय डियर स्प्रिंग टाइप होता है, लीवर टाइप होता है, डेड वेट टाइप होता है, लेकिन ये स्लाइडिंग टाइप कहां से आ गया, सो ये ऑप्शन हो जाएगा आपका, दैट इज नंबर वन. कौन सा हो जाएगा, नंबर वन. ठीक है ओके हियर वी गो, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू परफॉर्मेंस पैरामीटर ऑफ द वेपर पावर साइकिल, आई रिपीट वेपर पावर साइकिल है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ ट्रू
for performance parameters of the work power cycle. Work power cycle. So, by the way, work ratio kya hota hai? Work ratio is nothing but what? 1 minus back work ratio. So, option number kaun sa correct ho jayega, beta? Option number 3 correct ho jayega? Aaya na? Of course, my dear. Kya ho jayega? Option number 3 will be correct. Ye humne padh bhi rakha hai. Power plant mein maine padhaya bhi hai aapko. Okay? Here we go, beta. Thermal efficiency of an air standard Brayton cycle in terms of pressure ratio is nothing but what, my dear? 1 minus 1 upon Rp raised to power. Beta, kya hota hai? Gamma minus 1 upon gamma. Kya hota hai, beta? Gamma. Okay? ये बात ध्यान रखनी है. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. तो यहां पे ऑप्शन क्या हो जाएगा? नंबर 4. विच ऑफ द फॉलोइंग आर द इफेक्ट्स ऑफ नोजल फ्रिक्शन? नोजल फ्रिक्शन के कौन से इफेक्ट होते हैं ये आपको बताना है. हाँ जी बच्चा, कौन सा ऑप्शन होगा करेक्ट बताएं. सो देखो, एंथैल्पी ड्रॉप डिक्रीज होता है, बिल्कुल एंथैल्पी ड्रॉप होगा, डिक्रीज बिल्कुल. एग्जिट वेलोसिटी रिड्यूसेस, एग्जिट वेलोसिटी रिड्यूस होगी किसके कारण? फ्रिक्शन के कारण. डिग्री इन स्पेसिफिक वॉल्यूम, नो बिल्कुल नहीं होता. डिग्रीज इन मास फ्लो रेट, इट इज ऑल्सो करेक्ट. दैट इज दिस 1, 2 एंड 4. सो माय डियर, ऑप्शन नंबर 4 इज गोइंग टू बी करेक्ट. 1, 2 एंड 4 इज गोइंग टू बी करेक्ट. दैट इज ऑप्शन नंबर 4. बेटा क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा. ठीक है, ऑप्शन नंबर 4 आपका क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट. ये तो सब वन लाइनर है, जितना भी मैं बता रहा हूँ ये सब के सब वन लाइनर है. अगर आपने पूरी पढ़ा है इंजीनियरिंग अच्छे से तो आपको अच्छे से आ जाएंगे. प्रॉब्लम ऑफ द टोटल फ्लोट विद इन, टोटल फ्लोट विद इन विच एन एक्टिविटी कैन बी डिलेड फॉर स्टार्ट विदाउट अफेक्टिंग द फ्लोट ऑफ प्रेडिक्टिंग एक्टिविटीज इज कॉल्ड व्हाट माय डियर? क्या बोलते हैं इसको? इसको कौन सा फ्लोट बोलते हैं बेटा, बताओ? क्या बोलेंगे? अरे इंडिपेंडेंट नहीं बोलेंगे, जिसपे क्या इंडिपेंडेंट हो रही ना, डिपेंड थोड़ी रह रही है. अगर आपने पहले ही डिलेट कर दिया लेकिन वो क्या हो रही? विदाउट अफेक्टिंग, विदाउट अफेक्टिंग मीन्स व्हाट माय डियर? इंडिपेंडेंट. ऑप्शन नंबर 3, ऑप्शन नंबर 3 इंडस्ट्रियल का क्वेश्चन है बेटा. इंडस्ट्रियल में आपने पढ़ रखा है, ये सब पढ़ रखा है ना? बिल्कुल पढ़ रखा है. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट. ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है. दैट इन लीनियर प्रोग्रामिंग ड्यूअल प्राइस रिप्रेजेंट्स, डल प्राइस किसको रिप्रेजेंट करता है बेटा? अगेन इंडस्ट्रियल से क्वेश्चन है. हाँ जी बच्चा, सो इट रिप्रेजेंट्स व्हाट माय डियर? यूनिट ऑफ रिसोर्स. किसको रिप्रेजेंट करेगा? यूनिट वर्थ ऑफ रिसोर्स. दैट इज ऑप्शन नंबर 2 को. ये थोड़ा सा क्वेश्चन अलग था, इसको अगर आप लिखना चाह रहे हो, स्क्रीनशॉट लेना चाह रहे हो तो ले लीजिएगा. बिकॉज ऐसे ही क्वेश्चन क्या होते हैं बेटा, कॉम्पिटिशन में लोगों को एलिमिनेट करते हैं. ओके, दिस इज एलिमिनेशन यू नो क्वेश्चन. यहाँ पे बहुत सारी जनता लुढ़क जाएगी 100%. ब्रेक इवन पॉइंट रेफर्स टू, कोई बता सकता है ये? हाँ जी बच्चा, ब्रेक इवन पॉइंट रेफर्स टू व्हाट? यस माय डियर, प्लीज टेल मी. सो इट इज नथिंग बट व्हाट? कंडीशन एट विच टोटल कॉस्ट इक्वल्स टू द टोटल रेवेन्यू. करेक्ट, ना प्रॉफिट होता है ना लॉस होता है. दैट इज व्हाट बीईपी, दैट इज ब्रेक इवन पॉइंट. ओके, मटेरियल्स रिक्वायरमेंट प्लानिंग इज ड्रिवन बाय, मटेरियल रिक्वायरमेंट प्लानिंग किससे ड्रिवन होती है बेटा? So it is from MPS, that is master production schedule से. किससे होती है बेटा? MPS, that is master production schedule, that is MPS, I repeat. Okay, here we go. For which of the following Bernoulli theorem cannot be applied? इनमें से किसके लिए Bernoulli theorem applied नहीं होता बेटा? इसमें से किसके लिए Bernoulli theorem apply नहीं होता? Tell me. हाँ जी बच्चा, आपने पढ़े assumptions Bernoulli के लिए. So guys, please tell me which option is going to be correct. Flow along a streamline applicable. A section where chances of flow separation and wick formation is negligible. No. Long narrow pipe flow passage. इसमें applicable नहीं होता है. ठीक है? इसमें applicable नहीं होगा. That is option number 3. Option number 3 में नहीं applicable होगा. Here we go for next one. The coefficient of screen friction for laminar flow in a pipe is given as. Kya hoga beta? It is going to be what, my dear? Kaun sa hoga guys? Be fast. It is going to be option number 4. Skin friction coefficient ki baat kar raha, that is CFX. That is fourth one. Kya beta? Fourth one. Okay. Here we go for next.
For fully developed laminar pipe, flow the average velocities. आपसे एवरेज वेलोसिटी का वो पूछ रहा है, आपने रेशियो पढ़ा होगा, रेशियो पढ़ा है बेटा, है ना, तो वो क्या होता है, हाफ होता है किसके, मैक्सिमम वेलोसिटी के. सो यहाँ पे लिखा है वन हाफ द मैक्सिमम वेलोसिटी, राइट. डायग्राम फैक्टर इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ, डायग्राम फैक्टर किसको बोलते हैं बेटा, व्हाट इज डायग्राम फैक्टर, हाँ जी बच्चा. सो डायग्राम फैक्टर इज नथिंग बट व्हाट माय डियर, जो एक्चुअल मीन इफेक्टिव प्रेशर होगा टू दैट ऑफ व्हाट माय डियर, थ्योरेटिकल मीन इफेक्टिव प्रेशर, इसी को क्या बोलते हैं बेटा, डायग्राम फैक्टर. क्या बोलते हैं, डायग्राम फैक्टर. ओके, हियर वी गो. एक्सरेफ्स इज यूज इन ऑटोकैड टू व्हाट माय डियर, एक्सरेफ्स इज यूज इन ऑटोकैड फॉर व्हाट माय डियर. सो ये क्या करता है, ये कमांड क्या करती है, इंसेंट एनी ड्रॉइंग फाइल एन एक्सटर्नल रेफरेंस इन द करंट ड्रॉइंग, दैट इज नंबर वन. क्या करती है बेटा, नंबर वन इंसर्ट करती है किसी भी एक्सटर्नल फाइल को. ओके, बात समझ आई, हियर वी गो फॉर नेक्स्ट. विच ऑफ द फॉलोइंग डिसिप्लिन आर यूज यूजली टाइड बाय अ कॉमन डेटाबेस, डॉक्यूमेंटेशन एंड ज्योमेट्रिक मॉडलिंग, ड्राफ्टिंग एंड डॉक्यूमेंटेशन, कैट कैम, कैट कैम बेटा. विच ऑफ द फॉलोइंग डिसिप्लिन आर यूज टाइड बाय द कॉमन डेटाबेस, इट्स व्हाट माय डियर, कैट कैम. क्या होगी, कंप्यूटर एडेड डिजाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग, कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग. ओके, अब बच्चा बड़ी आगे चलते हैं. योर रोटेशन अबाउट द एक्सिस इज व्हाट माय डियर, योर इज अ रोटेशन अबाउट द एक्सिस, वर्टिकल लॉन्जिट्यूडनल हॉरिजॉन्टल डायगोनल, विच वन बेटा, कौन से एक्सिस के अबाउट है. सो इट इज नथिंग बट व्हाट माय डियर, वर्टिकल के, किसके अबाउट है बेटा, वर्टिकल के अबाउट. योइंग इज ऑल अबाउट व्हाट माय डियर, vertical axis, rotation around vertical axis is nothing but what, yawing. So my dear, it is number one. ये हमने पढ़ रखा है ships plane वगैरह में, right? Which of the following controls the pitch of an aircraft? Aircraft की pitch कौन control करता है बेटा? So elevators, कौन करता है? Elevators, that is number four. Flight mechanics से question है ये. कहां से? फ्लाइट मैकेनिक्स से. ओके, या एयरक्राफ्ट इंजीनियरिंग बोल दीजिए आप, वहां से क्वेश्चन है. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. ठीक है, द फॉलोइंग टाइप ऑफ एयरक्राफ्ट रिक्वायर्स लॉन्गेस्ट रनवे फॉर टेक ऑफ, द फॉलोइंग टाइप ऑफ एयरक्राफ्ट रिक्वायर्स लॉन्गेस्ट रनवे फॉर टेक ऑफ, व्हाट माय डियर, एयरक्राफ्ट दैट यूजेस टर्बोप्रॉप, द एयरक्राफ्ट दैट यूजेस टर्बोजेट, द एयरक्राफ्ट दैट यूजेस पिस्टन इंजन, द एयरक्राफ्ट दैट यूजेस टर्बोफैन, विच वन बेटा, विच वन. सो इट इज गोइंग टू बी वॉट माई डियर, इट इज गोइंग टू बी वॉट, द एयरक्राफ्ट दैट यूजेस टर्बोजेट, दैट इज नंबर टू, दैट इज नंबर टू. ओके, सो इट इज नंबर टू ऑप्शन. ठीक है ना, सो हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. एक और क्वेश्चन देखते हैं, एंड दिस इज गोइंग टू बी लास्ट क्वेश्चन, हियर वी फिनिश द 50 क्वेश्चन. द इफेक्ट ऑफ अ स्लिप इन द केस ऑफ सेंट्रीफ्यूगल पंप विल बी, स्लिप का क्या इफेक्ट होता है सेंट्रीफ्यूगल पंप पे, ये बताना है. तो क्या होता है बेटा, रिड्यूस द एनर्जी ट्रांसफर, स्लिप के कारण एनर्जी ट्रांसफर कम हो जाएगा तो ज्यादा पावर लगेगी आपको. सो माय डियर, ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री, ये आपको पता होना चाहिए. ये तो बहुत बेसिक सी चीज थी गाइज. अगेन आई वॉन्ट टू टेल यू कि दैट इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ अ क्वेरी, यू कैन जस्ट कॉन्टेक्ट मी ऑन दिस व्हाट्सएप नंबर. ओके, व्हाट्सएप योर क्वेरीज रिगार्डिंग एनीथिंग, आई विल लुक इनटू दिस क्वेरीज. ओके, my dear, I want to tell you that it is nothing but what, kind of a special session for what, engineering knowledge test for FCAT. So guys, well prepare kaise karna hai, bahut acche se thoroughly karna hai. And if you are attended the all the sessions, my dear, I know, I'll guarantee that definitely and definitely it will get benefited. Aapko bahut zyada benefit degi agar aapne pure session karoge to, right? Question bhi isi type ke hi honge jaise main lekar aa raha hu. ठीक है, फिजिक्स वगैरह थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लेनी है, फ्लाइट मैकेनिक्स एंड माय डियर एयरक्राफ्ट इंजीनियरिंग को भी बहुत अच्छे से पढ़ना होगा, क्योंकि एलिवेटर्स का काम क्या है, फ्लैप्स का काम क्या है, राइट, ये सब पढ़ना होगा बेटा, ड्रैग फोर्स, लिफ्ट फोर्स का फॉर्मूला, ये सब कैसे होती है, सब चीजें पढ़नी होंगी. ओके, ऑटो पायलट के बारे में भी क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, रेफरेंस कैसे लेता है कोई भी एयरप्लेन है तो उसका रेफरेंस सिस्टम कैसे काम करता है, वो सब चीजें आपको पता चाहिए, वो आप एयरक्राफ्ट इंजीनियरिंग या आप फ्लाइट मैकेनिक्स में पढ़ पाओगे बेटा. सो गाइस, अच्छे से पढ़ लो, उसको रिवाइज कर लो. एंड वन मोर थिंग दैट आई वांट टू ऐड,
If you have any kind of a query, then my dear, you can just reach me out on this number. Okay. And if you want to buy any courses, then my dear, you can just utilize this code. आप इस कोड को यूटिलाइज करेंगे धीरज डी, यू जस्ट अप्लाई दिस कोड माय डियर, एनी कोर्स मींस एनी कोर्स माय डियर, यू विल गेट इंस्टेंट 20% ऑफ, आपको 20% इंस्टेंट ऑफ मिल जाएगा बेटा, 20% इंस्टेंट ऑफ. सो गाइस गेट बेनिफिटेड ऑफ दिस कोड एंड प्रोमो कोड. सो गाइस थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग वेरी केयरफुली एंड पेशेंटली, विल सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. सो गाइस टेक केयर, बाय बाय, शब्बा खैर. वन मोर थिंग दैट आई वांट टू ऐड, प्लीज स्टे एट होम, स्टे सेफ, स्टे ऑनलाइन विद द टेस्टबुक.com. जय हिंद, जय मां भारती.